बहुत मुबारक। मेन मकसद आज का ये था एसएसपी साहब के साथ और सभी टीम बाकी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स के साथ हम इंटीरियर्स में जाएं, पूरे अनंतनाग टाउन का दौरा लें, मेन मार्केट का, काफ़ी इलाकों का, लोगों को कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर के बारे में फिर से जागरूक करें। कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि लोग भूल रहे हैं फिर से मास्क पहनना, पर हम सब जैसे एक्सपर्ट्स बताते हैं कि खतरा अभी भी कम नहीं हुआ है कोविड का, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए लोग मास्क ना पहने। दूसरी चीज़, ईद आने वाली है, कई चीज़ों के दाम देख रहे थे मार्केट में बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए मार्केट इंस्पेक्शन की गई और ख़ास तौर पे कई डिफरेंट एरियाज़ में जहाँ चीज़ें तो क्वालिटी के प्रोडक्ट्स मिले, बेकरी के चीज़ों के ठीक रहे, रेट दाम ठीक रहे, उन सबको देखने का पूरा एक डिटेल दौरा किया गया। चलो बाद में आप कर लेना। भी है इतना वाला जो सामान है उसको अंदर डालो, जितना यहाँ से है ऐसे जो साहब इसको 36 पुलिस एक्ट में एफआईआर लॉन्च करिएगा। सर शटर बंद कर दें, नहीं दुकान के अंदर घुसने नहीं देना है उसको, जो दुकान के अंदर कैसे घुसता है वो काम कर रहा है संडे के दिन और अंदर रह के काम बोलिए इस तरह। ये किसके लिए? चलने के लिए, आपके सामान रखने के लिए अंदर रखो इमीडिएटली। 20 रुपये तो डिस्प्ले करना होता है ना रेट को, थोड़ी होता है यार, माल रखा है माल रखा है बाहर, रेट डिस्प्ले करना है, यहाँ पे टोटल एनआरकी होगी जिसका भी है इसको भी। अगर जाए सारे एंगल एंड टू एंड करते हैं, ये वाला चीज़ लेवल हो गया, ये तो इतना एरिया इससे अच्छा बन गया, ठीक है। जो ये वाला एंगल है इससे ऐसा लग रहा है कि रास्ता कट गया वो हम नहीं, वो डिसाइडेड भी नहीं, जब तक हमें यहाँ पे कुछ इश्यूज है सर फिर हम यहीं से रास्ता लेंगे, कोई बात नहीं। ज़्यादा डालते हो आज भूल गया, आज ही भूल गए, बच्चे को ड्रॉप करना था। हाँ सर अपने नहीं पहना, यहाँ क्यों खराब है? आपके सैंपल हम पिक करवा रहे हैं और चलान आपको करेंगे, सैंपल पिक कराओ। बात चालू है ये हटवा देना है। अंदर क्या क्या पड़ा हुआ है इसका क्लीननेस इतना ये दुकानदार अगर फिर दुकानदार इतना सारा या तो इसको सब आपका भी जिम्मेवारी होना चाहिए, बाहर इसमें अगर मैश मसाल जाता है होना चाहिए वो भी, इसलिए भी है इतना वाला जो सामान है उसको अंदर डालो, जितना यहाँ से है ऐसे जो साहब इसको 36 पुलिस एक्ट में एफआईआर लॉन्च करिएगा।